डिजिटल ब्रेकिंग में इस वक्त की बड़ी खबर, जानलेवा कफ सिरप पर सरकारी कमेटी का जवाब। डब्ल्यूएचओ के डेटा को कमेटी ने बताया अधूरा। 66 बच्चों की मौत के बाद सवालों के घेरे में कंपनी। आपको बता दें, केंद्र ने मामले में किया है जांच के लिए कमेटी का गठन। बड़ी खबर, जानलेवा कफ सिरप पर सरकारी कमेटी ने जवाब दिया है। डब्ल्यूएचओ के डेटा को कमेटी ने अधूरा बताया है। बता दें कि 66 बच्चों की मौत के बाद से सवालों के घेरे में कंपनी है और अब केंद्र ने इस मामले की जांच के लिए एक कमेटी का गठन किया है।